आप देख रहे हैं जिस तरीके से तांडव वेब सीरीज पे मचा हिंदुस्तान में बवाल, जहां बड़े बड़े दिग्गज करते हैं अपनी बात। वहां मैं आपको बता दूं, नमो सेना माननीय नरेंद्र मोदी जी की पहचान कही जाती है। नमो सेना ने भी कर दिया वेब सीरीज के खिलाफ, यानी तांडव वेब सीरीज के खिलाफ PIL दर्ज। क्या कुछ कहते हैं संदीप गर्ग। आइए हम सुनाएंगे संदीप गर्ग जी किस तरीके से बिगड़े हुए हैं इस मामले को लेके। मैं संदीप गर्ग, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नमो सेना इंडिया। मैंने एक PIL दाखिल करी है इलाहाबाद हाई कोर्ट में, तांडव के ऊपर चैलेंज। तांडव मूवी जो प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ने बनाई है, मैंने उस पर रोक लगाने की मांग की है, जिसमें मैंने राज्य सरकार और केंद्र सरकार को परोक्षकार बनाया है। इसके अलावा अमेजॉन और सेंसर बोर्ड से तुरंत रिक्वेस्ट करता हूँ इस मूवी को तुरंत बंद किया जाए। और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से ये अनुरोध है कि ये देश के लिए बहुत हानिकारक है, ऐसी मूवियों पे तुरंत बैन लगाए जाएं और इन आगे कभी भी चलने न दी जाए। और अपने देश में गंगा जमुना तहजीब जो है वो बरकरार रहे, इसलिए इस मूवी को तुरंत से तुरंत बंद किया जाए।